हेलो फ्रेंड्स, क्या आपकी कलाई में भी दर्द है? लैपटॉप पर ज़्यादा देर काम करने की वजह से या रिपीटेड मूवमेंट करने की वजह से आपकी भी कलाइयों में दर्द होता है और कोई भी चीज़ पकड़ने में, चाहे वो ग्लास हो, बोतल हो या खाना खाना हो, उसको करने में आपको यहाँ पर इस हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो बताने लगी हूँ मैं आपको 3 सिंपल एक्सरसाइजेस जिसके करने से पेन बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो फर्स्ट एक्सरसाइज है नमस्ते पोज। ऐसे आपने दोनों हाथों को ओवरलैप करके नमस्ते पोज बनाना है और धीरे धीरे अपनी बाजू को ऐसे दूर लेकर जाना है। 5 सेकंड का होल्ड, देन रिलैक्स, फिर दूर लेके जाना है, फिर रिलैक्स। दूसरे एक्सरसाइज में आपको करना है दोनों हाथों को दूर, फिर अपनी तरफ स्ट्रेच करना है, दूर, फिर अपनी तरफ स्ट्रेच करना है। तीसरी में आपने करना है सेम नमस्ते पॉज और फिर नीचे की तरफ। 5 सेकंड का होल्ड, देन रिलैक्स, 5 सेकंड का होल्ड, देन रिलैक्स। तो ये तीनों एक्सरसाइजेस कम से कम आपने 10 से 15 बार रिपीट करनी है। कौन सी है? ये, फिर ये और ये। पूरा साइकिल आपने 15 बार कम से कम रिपीट करना है। ऐसा करने से आपकी कलाई का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा।